न्यूट्रॉन स्टार इतना घना होता है कि इसकी एक चम्मच भर मात्रा का वजन पृथ्वी पर लगभग 10 करोड़ टन हो सकता है। ये तारे इतने शक्तिशाली होते हैं कि इनका चुंबकीय क्षेत्र मैग्नेटिक फील्ड पूरी पृथ्वी के इलेक्ट्रॉनिक्स को क्षण भर में नष्ट कर सकता है। क्या आपको पता था? अगर आप भी किसी तारे या अंतरिक्ष से जुड़ा कोई रोचक तथ्य जानते हैं तो कमेंट में जरूर बताइए। आपकी जानकारी हमारे लिए बहुत खास होगी।